तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ एक कॉफ सिरप के बारे में। जब खांसी होती है तो आपको कॉफ सिरप खाना पड़ता है। अगर आपको ज़्यादा खांसी होती है तो आपको खाना ही पड़ेगा। अगर लगातार होते ही रहते 2 मिनट 3 मिनट खांसी आते ही रहते तो आपको एक कॉफ सिरप तो लेना ही पड़ेगा, वरना आपका कोई दूसरा बीमारी हो सकता है, गला फट सकता है, खून भी निकल सकता है। तो इसलिए आपको एक कॉफ सिरप खा के अपना जो खांसी है उसे ठीक करना पड़ता है। तो मैंने भी पहले 2 कॉफ सिरप खाया था जब मुझे ज़्यादा खांसी हुई थी। तो वो 2 कॉफ सिरप खाने के बाद भी मेरा ठीक नहीं हुआ था। उसके बाद मैंने ये मंगाया था और ये सबसे बढ़िया है। ये डाबर हनी टच का कॉफ सिरप है और ये सबसे बढ़िया है। इसमें हनी भी होता है और इसका स्वाद भी काफ़ी अच्छा है। और इसका कीमत है 82 रुपीज़ और 100 ml का बोतल है। और ये मेरा आधा भी ख़त्म नहीं हुआ तब ठीक ही हो गया। तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें दी गई है, हनी, तुलसी, मुलेठी, सुंठी, ऐसे ही कुछ चीज़ें दी गई है, तो आप देख लीजिएगा। और ये आप लोगों को मिलेगा फार्म इजी वेबसाइट में, आप लोग मिल जाएगा, एप्लीकेशन में मिल जाएगा, गूगल प्ले में मिल जाएगा आप लोगों को। और ये 20% डिस्काउंट में आता है। ये देख लीजिए, डाबर का जो है वो 20% डिस्काउंट दिया है उन लोगों ने। 20% कम कीमत में आप लोग को दे देगा ये डाबर हनी टच। तो सबसे अच्छा है और बढ़िया है, खांसी के लिए सबसे बढ़िया है। तो देख लीजिएगा और इसे ही आप खांसी में खाइएगा तो आपके लिए ठीक होगा ये। और इसके साथ ये पैकेट भी फ्री आता है। ये 7 रुपीज़ का ये जो काढ़ा है, काढ़ा फ्री देते हैं वो लोग। और ये आपको पानी में मिला के, गर्म पानी में, थोड़ा सा गर्म पानी में मिला के खाना पड़ता है और इससे ये आपकी आधी खांसी जो ठीक ही हो जाती है। और उसके बाद आपको ये बोतल का दिन में 2 बार खाना पड़ता है 2 चम्मच करके। तो आप इस तरह से खाइएगा तो आपकी खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगा। तो ठीक है, आप ये खरीदिएगा।